अमन अपने स्कूल में अलग अलग पक्षियों की आवाज निकालने के लिए फेमस था। एक दिन हिंदी का टीचर क्लास लगा रहा था, तभी क्लास में से मुर्गे की आवाज आती है। क्लास टीचर अमन को बोलते हैं, अमन ये क्या हरकतें हैं, तुम आवाज क्यों निकाल रहे हो? अमन बोलता है, सर ये आवाज मैं नहीं निकाल रहा हूँ। टीचर बोलता है, तुम मुझे पागल बना रहे हो, ये आवाज तुम ही तो निकालते हो। उसके बाद जो अमन ने जवाब दिया, टीचर और सभी बच्चे अमन पर हंसने लगे। ऐसा अमन ने क्या बोला जिससे सब उस पर हंसने लगे? उससे पहले आपको 3 दिन में किसी से पैसे मिलेंगे अगर आपने अगले 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। 3, 2, 1, go! तो अमन बोला, सर ये आवाज मैं नहीं निकाल रहा हूँ, ये आवाज मेरे पेट में से खुद निकल रही है क्योंकि रात को मैंने मुर्गा खाया था।